इस वीडियो पर किया गया एक लाइक, एक कमेंट और एक शेयर आपको बना सकता है Mi 8 का विनर। जी हाँ। नमस्कार, शर्मा जी टेक्निकल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम आज आपके लिए गए हैं Xiaomi की Mi 8 का एक अनबॉक्सिंग, फर्स्ट लुक और एक गिव अवे। जी हाँ, ध्यान से देखिएगा पूरी वीडियो। Xiaomi जो है वो अपने Mi सीरीज के फ़ोन यानी कि Mi 6 की बात करें, Mi Note 2 की बात करें, 3 की बात करें, वो बहुत ही कम जो है वो इंडिया में लॉन्च करता है। लेकिन Mi 8 लगता है कि शायद नहीं आएगा इंडिया के अंदर, क्योंकि Xiaomi जो है वो पोको नाम का एक फ़ोन लेके आने वाला, जो कि काफ़ी फ्लैगशिप यहाँ पर परफॉर्मेंस के साथ में मिलता है। लेकिन आपने क्या कुछ मिस किया Mi 8 में, इस वीडियो में आप जान से देख लीजिए। बॉक्स कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको मिलता है, लिखा गया है 8 और Mi। ये जो बॉक्स है ये चाइनीज़ बॉक्स है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम बोलेंगे सलीम भाई की तरह से मक्खी मक्खी मच्छर जो है वो लिखा हुआ है कुछ चाइनीज़ के अंदर। यहाँ पर आपको 8 दिखता है, तो और यहाँ पर आपको जो 20 मेगापिक्सल का कैमरा दिख रहा है, यहाँ पर 845 दिख रहा है। GPS वगैरह यहाँ पर लिखा है। GPS इन्होंने अपनी प्रेजेंटेशन में बताया था कि इनका GPS भाई साहब जो iPhone 10 और S9 Plus से भी बेटर है, तो वो भी करके दिखाएंगे कि वो कितना सही था और कितना जो है वो झूठ था। डिज़ाइन बाय Xiaomi या Xiaomi 8 ऐसा कुछ लिखा हुआ है, अपनी तो भैया आप समझ से बाहर है। देख लेते हैं इसके अंदर क्या है। मक्खी मच्छर वाली लीफलेट है, कोई काम की चीज़ नहीं है। यहाँ पर सिम इजेक्टर पिन है यहाँ पर, और साथ में आपके लिए 3.5 जैक से जो है एक C टाइप पोर्ट है, क्योंकि इसमें जो 3.5 जैक नहीं दिया गया है। जी हाँ, और उसके बाद में मिलता है आपको एक कवर। जी हाँ, कवर भी मिलता है कुछ इस तरह का, और ये आजकल उन्होंने स्टैंडर्ड कवर कर दिया है, क्योंकि इनको पता है कि इनके फ़ोन बहुत जल्दी टूट जाते हैं, बचते जो है वो नहीं है। ये भी कुछ है अपने तो भैया बहुत समझ से बाहर है। तो उसके बाद में आपको मिलता है फ़ोन। अब फ़ोन को बाहर कैसे निकालना है उसके लिए कोई ऑप्शन नहीं है, तो ऐसे धक्का मार के निकालना पड़ेगा। जी हाँ, और ये जो है वो चाइनीज़ मॉडल है। पीछे से आप देखते हैं कुछ काफ़ी सारे स्टिकर लगा रखे हैं। डुअल नैनो सिम का ऑप्शन है, कोई भी SD कार्ड का ऑप्शन इसमें आपको नहीं मिलता है। ये इसके स्टिकर वीकर हैं यहाँ के और चाइना के, यहाँ के नहीं सिर्फ चाइना के ही हैं। और ये फ़ोन आप भूल जाओ कि इंडिया में लॉन्च होगा, मुझे बिल्कुल भी कोई भी इसकी उम्मीद जो है वो नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से ग्लास बॉडी के अंदर आपको ये वाला मिलता है। मिरर ब्लैक फिनिशिंग है, आप देखते हैं यहाँ पर काफ़ी चमक रही है। यहाँ पर डुअल कैमरा है, फिंगरप्रिंट स्कैनर है और मी लोगो है, और यहाँ पे नीचे भी कुछ लिखा हुआ है, डिज़ाइन बाय Xiaomi। और सामने जो है आपको मिलती है सेम टू सेम एप्पल जैसी नॉच। जी हाँ, iPhone 10 जैसी यहाँ पर आपको नॉच जो है वो दिख रही होगी। ठीक है, फ़ोन तो हो गया। इसको मैं जो है पावर ऑन कर देता हूँ, मेरे ख्याल से नहीं पावर ऑन करना पड़ेगा। चार्ज कर लिया था हमने इसको, और उसके बाद में यहाँ पर मिलता है आपको एक चार्जर। और ये वाला जो चार्जर है ये 5 वोल्ट 3 एम्पियर पे, 9 वोल्ट 2 एम्पियर पे और 12 वोल्ट 1.5 एम्पियर पे है। इसका मतलब ये जो है QC 4.0 वाला चार्जर है, तो Mi 8 के साथ में मिल रहा है, ऐसी उम्मीद करते हैं। बाकी इसको टेस्ट करेंगे, क्योंकि हमने 15 मिनट में 25% बैटरी जो चार्ज कर ली थी, ऐसा हमारा ऑब्जर्वेशन था। उसके बाद में आपको मिलती है एक C टाइप केबल USB से, बस, और डब्बे में कुछ नहीं है। बस, इससे ज़्यादा उम्मीद करनी भी नहीं चाहिए। ठीक है जी, चलो इसको लगा देते हैं कवर के साथ में। और आ गया यहाँ पर इंडिक वगैरह, फटाफट सेटअप कर लेता हूँ। ग्लोबल वर्जन है ये, तो सब आसानी से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। फ़ोन यहाँ पर पूरा जो है वो सेटअप कर लिया और काफ़ी देर यूज़ भी कर लिया है। सबसे पहले आपको बता देते हैं, इसकी जो स्क्रीन है वो 6.21 इंचज़ की है, फुल HD प्लस वाली दी गई है। 20 मेगापिक्सल का यहाँ पर जो है वो कैमरा दिया गया है सामने की तरफ, और जो स्क्रीन की क्वालिटी है वो सुपर एमोलेड है। ये हल्की हल्की आपको फ्लिकरिंग दिखाई दे रही है, ये सुपर एमोलेड की मिलती है। पीछे की तरफ जो कैमरा है वो 12+12 मेगापिक्सल का है, और ये बैक कवर पे स्मजेस आ गए हैं, काफ़ी ऑयल लगा हुआ हाथ में। कैमरा जो है वो यहाँ पर प्राइमरी कैमरा जो है f/1.8 अपर्चर के साथ में आता है, और 1.4 माइक्रोमीटर का है। 4 एक्सिस इमेज स्टेबलाइजेशन है, यानी कि ऐसे ऐसे और ऐसे ऐसे, ऐसे ऐसे और ऐसे ऐसे। और साथ साथ में बात करते हैं तो ड्यूल पिक्सल PDF ऑटो फोकस टेक्नोलॉजी भी दी गई है। सेकेंडरी कैमरा जो है वो यहाँ पर f/2.4 का है। 2x ऑप्टिकल जूम इसके अंदर आपको मिल जाता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इसके पोर्ट्स की, तो यहाँ पर जो C टाइप पोर्ट मिलता है आपको, एक स्पीकर है और एक माइक्रोफोन का पोर्ट है। यहाँ पर आपको बता देते हैं 3.5 जैक इसमें नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको जो सिम ट्रे दी गई है, जो कि नैनो प्लस नैनो है, और ऊपर आपको एक सेकेंडरी माइक मिल जाता है। IR ब्लास्टर इसमें जो है वो नहीं दिया गया है। जी हाँ, IR ब्लास्टर Mi 8 से जो है वो गायब हो गया है, पता नहीं क्यों, लेकिन गायब हो गया है। सेटिंग आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर सेटिंग में आपको कुछ जेस्चर्स मिलते हैं इस तरह से, लेफ़्ट और राइट के मैंने जो है यहाँ पर सेट कर लिए हैं। आप कुछ भी खोलिए और इसको जो है दबाएं तो ये बैक आ जाता है। नीचे से ऊपर लेके जाएंगे
तो यहाँ पर आपको जो है वो मल्टीटास्किंग ट्रे मिल जाती है और यहाँ आप देख सकते हैं 6 GB की जो है वो रैम है, जिसमें से 2.4 GB जो है वो यूज़ हो रही है। Xiaomi का रैम मैनेजमेंट जो है वो थोड़ा बेकार है। देखो आप 2.5 GB की रैम बिना बात के यूज़ हो रही है। अब स्नैपड्रैगन का 845 है तो वो इतनी रैम क्यों यूज़ कर रहा है, सोचने वाली बात है। सेटिंग में चलते हैं। ये यहाँ पर सेटिंग मिलती है। सेटिंग में आपको जो है डिस्प्ले है और डिस्प्ले में आपको काफ़ी सारी चीज़ें हैं। डबल टैप टू वेकअप है, पिकअप फॉर गेस्चर वेकअप है, वो सब मिलते हैं यहाँ पे। और बैक को सीखने में थोड़ा सा जो है वो टाइम लगेगा। वॉलपेपर थीम, वाइब्रेशन है, लॉक स्क्रीन पासवर्ड है, तो मैंने यहाँ पर फिंगरप्रिंट और अपना जो है फेस अनलॉक डाल दिया है, वो भी चला के दिखाएंगे। फुल स्क्रीन डिस्प्ले का भी ऑप्शन है, बटन्स का है, लिमिटलेस का है। बटन्स का मतलब ये है कि नीचे बटन आ जाएंगे और लिमिटलेस का मतलब है कि आपको जो है गेस्चर्स या जेस्चर्स जो भी आप बोलें उसको यूज़ करने पड़ेंगे ऐसे की तरफ, ठीक है। सेकंड स्पेस है, बैटरी का मिल जाता है इसमें आपको ऑप्शन, गूगल के ये सब चीज़ दी गई हैं, तो जो चाहें आप यूज़ कर सकते हैं। डुअल ऐप्स का भी ऑप्शन है इसके अंदर। इंडिया में आएगा ही नहीं तो यूज़ कैसे करोगे भाई साहब, ठीक है। तो ये यहाँ पर कहानी है। अबाउट फ़ोन में आपको दिखाया था कि इसमें आपको जो है वो एंड्रॉयड का 8.1 वर्जन मिल जाता है और MIUI 8 जो है वो 9.5.1 है। फिलहाल ग्लोबल वाली स्टेबल है, इसको अपडेट करेंगे और फिर देखेंगे कि कैसा यहाँ पे रहता है। कैमरा सैंपल की बात करें तो वो आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर कैमरा में बहुत सारे ऑप्शन हैं इसके अंदर। AI कैमरा है, पहली बात तो यहाँ पर कुछ ना कुछ AI करके देगा आपको। शॉर्ट वीडियो है, लॉन्ग वीडियो है, फ़ोटो है, पोर्ट्रेट मोड है, बैक में भी और फ्रंट में भी। अगर आपको इंस्टाग्राम के लिए स्क्वायर फ़ोटो खींचनी है तो वो भी आप इससे डायरेक्टली खींच सकते हो। उसके बाद में पैनोरामा है और मैनुअल मोड भी दिया गया है। अगर आप एक्सपर्ट हो तो मैनुअल मोड का भी यूज़ कर सकते हो। ये कुछ पिक्चर्स है मैंने यहाँ पर ली हैं, आप देख सकते हैं। ये वाली जो फ़ोटो है इसके पोर्ट्रेट मोड से ली गई है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी लगा रखी है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं हालांकि फ्रंट कैमरा के अंदर, लेकिन यहाँ पर जो है आपको ब्यूटिफिकेशन जो है बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाता है। ये नॉर्मल मोड वाली है और वो जो है वो पोर्ट्रेट के साथ में है। ये वाली फ़ोटो जो है वो इसकी नॉर्मल फ़ोटो मोड में ली गई है, तो आप देखिए किस तरह से मिलती है। और ये जो है वो इसके AI मोड के साथ में ली है। जी हाँ, AI के साथ में और ऑफ के साथ में। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर हैं। ये इसकी पोर्ट्रेट मोड में ली है। इंडोर लाइटनिंग है तो फोकस ऑब्जेक्ट के ऊपर इतना बढ़िया नहीं है। इंडोर में पोर्ट्रेट जो है यहाँ पर धुंधला सा आ रहा है। ये भी एक पोर्ट्रेट मोड की फ़ोटो ली है, यहाँ पे देखेंगे यहाँ पर ज़्यादा क्लियर है। और ये इसकी जो है वो नॉर्मल फ़ोटो है। आप देखेंगे यहाँ पर चार्जर की डिटेलिंग आपको क्लियरली विजिबल हो रही है। ये भी एक फ़ोटो ली थी यहाँ पर स्टार्टिंग में। तो फेस के ऊपर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या ब्यूटिफिकेशन मोड काफ़ी लगा कर दिया गया है, ठीक है जी। तो बस ये एक फ़र्स्ट लुक है यहाँ पर हमारा Mi 8 के लिए। और पीछे से दिखा देते हैं, कवर हटा के दिखा देते हैं आपको कुछ इस तरह से। तो मुझे जो है वो Xiaomi के फ़ोन में काफ़ी इंटरेस्ट रहता है। मैंने पिछली बार भी जो है MI का 6 मंगवाया था और मेरे पास में अभी भी है, आप देख सकते हैं ये वाला। पिछली बार जो है वर्टिकल कैमरास थे और ये केस लगा कर आया था साथ में। केस को यूज़ किया मैंने, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप इसकी स्क्रीन पर देखेंगे तो काफ़ी सारे स्क्रैचेस आपको देखने को मिलेंगे। स्क्रीन प्रोटेक्शन इतनी बढ़िया नहीं होती। पहले फिंगरप्रिंट यहाँ पर हुआ करता था और स्क्रीन जो है वो 16:9 वाली हुआ करती थी, कुछ इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन अब जो है वो कहानी बदल गई है और अब जो है वो 18:9 में आ गई है। 5.5 इंच से बढ़कर जो स्क्रीन है वो इस तरह से यहाँ तक जो है वो पहुँच गई है, ठीक है। OLED डिस्प्ले है, जबकि आप इसमें देखेंगे तो कोई फ्लिकरिंग आपको नहीं दिखाई देगी। LCD पैनल वाली है, जबकि यहाँ पर फ्लिकरिंग टाइप की चीज़ें मिल रही हैं आपको। और ग्लोबल रोम है, देखेंगे आने वाले समय में किस तरह से मिलती है। ये वाली जो ज़्यादा वाइट है और ये वाली जो है वो इस तरह से है। तो बस MI 6 के बाद में Xiaomi ने MI 8 निकाला है और ये हमारे जो है वो किस में कलेक्शन में आ गया है आज। तो ये है Xiaomi का Mi 8। आपने देखा किस तरह से यहाँ पर आपको जो है वो मिलता है। अगर हम बात करते हैं क्विक फेस अनलॉक की, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैंने बटन को दबाया और ये जो है अनलॉक कर दिया। फिर से दिखाता हूँ आपको, ये देखिए मैंने इसको बंद किया, बटन को दबाया और अनलॉक। फिर से दिखाता हूँ, बटन को दबाया और अनलॉक। फिंगरप्रिंट की अगर बात करते हैं तो वो भी आपको दिखा देते हैं। वो भी यहाँ पर जो काफ़ी फास्ट है। तो परफॉर्मेंस यहाँ पर Mi 8 के अंदर आपको काफ़ी जो है वो बढ़िया मिलती है। फ्लैगशिप वाली यहाँ पर मिल जाती है। और अगर हम बात करते हैं इसकी नॉच की, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल iPhone 10 जैसी यहाँ पर नॉच है, क्योंकि वो बोलते हैं कि हमने यहाँ पर जो IR स्कैनर दिया है और काफ़ी सारी चीज़ें दी हैं, कैमरा है, फ्लैश है, तो उसके हिसाब से ये जो है इतनी चौड़ी यहाँ पर जो है नॉच हो गई है। तो Mi 8 अगर मैं बात करता हूँ मेरी, तो मुझे लगभग जो है वो 30,000 रुपये का यहाँ पर पड़ा है और सलीम बाबा टेक्निकल ने इसने मुझे जो है यहाँ पर भेजा है। और उन सभी का उनका जो है बहुत बहुत धन्यवाद है इस फ़ोन को भिजवाने के लिए, ताकि हम आपके लिए वीडियो बना कर लाए। उनका चैनल है, आप यूट्यूब पर जाकर जो है वो देख सकते हैं। लिंक दे रहा हूँ मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कार्ड्स के अंदर। Xiaomi के जितने भी प्रोडक्ट्स आते हैं वो सारे के सारे वीडियो बताते हैं। और Mi 8 का तो वीडियो भाई साहब वो पहले ही लगा चुके हैं। Mi Max 3 भी जो है वो आने वाला है जल्द ही, तो आप बने रहिएगा उनके चैनल पे भी और हमारे चैनल पे भी। Mi 8 कैसे आपको मिलेगा? आपको जो इस वीडियो को लाइक करना है, इस वीडियो में एक कमेंट करना है और साथ ही साथ में आपको कमेंट करना है हमारे ट्विटर पे
ट्विटर को फॉलो करना है और आपको मिल सकता है ये वाला फ़ोन। इसका जो अनाउंसमेंट है वो होगा यहाँ पर 10 दिन के बाद पर ट्विटर के ऊपर, तो ज़रूर से पार्टिसिपेट कीजिएगा क्योंकि इस तरह के मैं और भी बहुत सारी चीज़ें लेके आने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगला जो गिव अवे है वो मिलेगा आपको Mi Band 3 का। आज ही आया मेरे पास Mi Band 3, तो मैं फटाफट से अभी इसको अनबॉक्स कर रहा हूँ, वो दिखाऊंगा आपको बाद में, लेकिन Mi Band 3 का भी गिव अवे मिलने वाला है। तो बस आप बने रहिए हमारे साथ और बोलते रहिए भारत माता की जय।